गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल कंटिन्यू अवर चैप्टर 18 द यूनियन गवर्नमेंट विद द सब टॉपिक पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ यूनियन पार्लियामेंट। तो लेट अस स्टार्ट विद द फर्स्ट पावर विच इज लेजिस्लेटिव पावर्स। स्टूडेंट्स, एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर दैट वी हैव थ्री ऑर्गन्स ऑफ यूनियन गवर्नमेंट। फर्स्ट इज लेजिस्लेटिव, सेकेंड एग्जीक्यूटिव, थर्ड जुडिशरी। ओके, now legislative powers, we will discuss about legislative powers. Under this organ, who makes the law? The parliament, or in Hindi sansad. Okay, the parliament is the highest law making body. Under the legislative organ, the parliament makes the law for the whole country. That is why parliament is called the highest law making body. How? Because parliament makes law on all the subject enlisted in the union list, concurrent list and the residuary subject, and we have already discussed in our three types of list: union list, state list, concurrent list. Okay, but under special circumstances, or you can say that in emergency situation or in a conflict situation, Parliament makes law on the subject given in the state list also. Now, how does bill become law, or how a bill introduced in the parliament? Okay, first of all, a legislative proposal for the bill other than money bill. Students, we have two types of bill: ordinary bill and money bill. So introducing legislative proposal for bill in either of the two houses of the parliament, सबसे पहले एक legislative proposal bill के लिए जो प्रस्ताव है वो parliament में रखा जाता है. Okay, and approval of both the house is necessary for passing a bill. दोनों की सहमति होना ज़रूरी है, but in case of conflict, a majority vote is taken in the joint meeting of both the house. अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है तो एक मेजॉरिटी वोटिंग होती है, दोनों हाउसेस की जॉइंट मीटिंग होती है. ओके, बट इन द केस ऑफ ऑर्डिनरी बिल ओनली, नॉट इन द केस ऑफ मनी बिल और अमेंडमेंट बिल. अमेंडमेंट बिल और मनी बिल में कोई प्रोविजन नहीं है जॉइंट मीटिंग का. ओके, आफ्टर अ बिल इज अप्रूव्ड बाय बोथ द हाउस, अब बिल को अप्रूव कर दिया दोनों हाउसेस ने, आफ्टर देन इट सेंड टू द प्रेजिडेंट फॉर हिज और हर कॉन्सेंट, और यू कैन से दैट इट इज सेंड टू द प्रेजिडेंट फॉर हिज और हर सिग्नेचर, एंड ओनली आफ्टर द कॉन्सेंट ऑफ द प्रेजिडेंट द बिल बिकम्स अ लॉ, और यू कैन से दैट आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ द प्रेजिडेंट द बिल बिकम्स अ law. So the signature of the president or the consent of the president is very, very important to make a bill a law. Okay, now come on the second power of union parliament: control over the executive. Students, as we have discussed earlier, the second organ of union government is executive, and who implements the law under the executive? Prime Minister and the Council of Ministers. So in the parliamentary form of democracy, the Council of Ministers is collectively responsible to the Lok Sabha. In case a vote of non-confidence is passed against any one minister, the whole Council of Ministers has to resign collectively. Yes, पूरी प्राइम मिनिस्टर जो मेजॉरिटी पार्टी के लीडर जो प्राइम मिनिस्टर बनाए जाते हैं उनके साथ होती है पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर. अगर एक भी मिनिस्टर के खिलाफ नॉन कॉन्फिडेंस अविश्वास के लिए वोटिंग डलती है तो पूरी की पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को रिज़ाइन करना पड़ता है, बिकॉज द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इज कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा. And in this case, the parliament control the executive by asking questions. Okay, अब जो period questions parliament में जब session होता है, जब parliament executive पे पूरा control कर लेती है, उस time जो questions पूछे जाते हैं parliament में उसे कहते हैं question hours. Okay, since
राज्यसभा कैन नॉट पास अ वोट ऑफ नॉन कॉन्फिडेंस. जैसे लोकसभा नॉन कॉन्फिडेंस में वोट डाल सकती है, राज्यसभा नहीं. राज्यसभा इज मोर इफेक्टिव कंट्रोल ओवर द हैज मोर इफेक्टिव कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव. ओके, नाउ थर्ड पावर, फाइनेंशियल पावर्स. फाइनेंशियल इज रिलेटेड टू मनी मैटर्स. ओके, द एनुअल फर्स्ट पॉइंट, द एनुअल बजट ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट इज पास्ड बाय द पार्लियामेंट एवरी ईयर. जैसे आप अपने घर में बजट बनाते हैं, क्योंकि हमारी लिमिटेड सैलरी होती है, तो इनकम कितनी हुई और एक्सपेंडिचर कितना हुआ, उस सबको हमें बजट के फॉर्म में तैयार करना पड़ता है. जो हमारे खर्च हैं उसके लिए हमें एक प्रॉपर प्लान तैयार करना पड़ता है. उसी तरह कंट्री के लिए भी होता है. तो कंट्री के लिए जो एनुअल बजट है वो पार्लियामेंट में पास होता है हर साल. एंड द गवर्नमेंट कैन नॉट इम्पोज एनी टैक्स और इनकर एनी एक्सपेंडिचर इफ द प्रपोजल्स आर नॉट अप्रूव्ड. अगर पार्लियामेंट में एनुअल बजट पास नहीं होता है तो गवर्नमेंट किसी भी तरह का ना तो टैक्स इम्पोज कर सकती है, ना ही किसी तरह का एक्सपेंडिचर कर सकती है. ओके, रिगार्डिंग मनी मैटर, लोकसभा इज मोर पावरफुल देन द राज्यसभा. एंड वी हैव डिस्कस्ड इन द फर्स्ट पॉइंट लेजिस्लेटिव पावर दैट वी हैव टू टाइप्स ऑफ बिल्स, मनी बिल एंड ऑर्डिनरी बिल. सो द मनी बिल कैन ओनली बी इंट्रोड्यूस इन लोकसभा. एंड इफ द राज्यसभा मेक्स एनी रिकमेंडेशन रिगार्डिंग अ मनी बिल, लोकसभा मे और मे नॉट एक्सेप्ट इट. अगर राज्यसभा मनी मैटर्स के रिगार्डिंग कोई रिकमेंडेशन करती है, कोई सुझाव पारित करती है, तो उसको लोकसभा की मर्जी होती है वो इसे माने या ना माने. ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड द थ्री पावर्स, लेजिस्लेटिव पावर्स, कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव एंड फाइनेंशियल पावर्स. ओके, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द रिमेनिंग पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ यूनियन पार्लियामेंट. आफ्टर लिसनिंग दिस वीडियो यू विल रीड द टॉपिक विद द हेल्प ऑफ योर बुक एंड यू विल फाइंड आउट द क्वेश्चन आंसर्स रिलेटेड टू द टॉपिक. थैंक यू स्टूडेंट, हैव अ नाइस डे.